ये देखो ना क्या हो गया ये। तुम बच्चे हो क्या? बात बात पे कपड़ों पे दाग लगा लेते हो। हाँ तो जानबूझकर नहीं किया मैंने, वो गिर गया तो क्या करूँगा। तो जाओ साफ करके आओ, उसे धो के आओ। कैसे? कैसे मतलब? कैसे धोते हैं काटते? हाँ मतलब कपड़े उतार के धोऊं या ऐसे ही धुल जाएगा पहने पहने? वॉशिंग मशीन में लेट क्यों नहीं जाते?